सो गाइस कैसे हो सब लोग। सो गाइस अगर आपके फ़ोन में भी ईयरपीस में प्रॉब्लम आ रही है, कहने का मतलब जब आपने फ़ोन खरीदा था तब तो ईयरपीस में से काफ़ी अच्छी वॉल्यूम आती थी, बट अब आपके फ़ोन का जो ईयरपीस है यहाँ से आवाज़ काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है और बहुत से के फ़ोन में आ ही नहीं रही है। सो ऐसी प्रॉब्लम अगर आप आपके फ़ोन के अंदर फेस कर रहे हो तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। यहाँ पर मैंने उसका सोल्यूशन आपको बताया है एंड आई एम श्योर कि इस वीडियो के बाद ऑलमोस्ट आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो पूरा जानने के लिए बने रहना इस वीडियो में एंड तक मयंक के साथ ओनली ऑन टेक्नोफॉर्मेशन। इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखना, तो ये आप सारी चीज़ें डिटेल में समझ पाओगे। ऑल्दो अगर आपका कोई डाउट है, आप कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हो, आप मेरे को कमेंट में कर सकते हो एंड इंस्टाग्राम पर भी डीएम कर सकते हो। मेरा हैंडल है मयंक_इंग्लिश, में उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। अब बात करते हैं मेन टॉपिक की। तो देखिए बेसिकली आपका जो फ़ोन है वो अधिकतर केस में एक ही कारण से जो है आपके उस ईयरबेस में से आवाज़ कम हो जाती है, वो है डर्ट के कारण। एंड कई बार ऐसा होता है कि बहुत से लोग सर्विस सेंटर पर ले जाते हैं लेकिन वहाँ पर उनको चेंज कर जाना पड़ जाता है ईयरपीस। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा सर्विस सेंटर जाने के पहले आप इस वीडियो को देख लो। देखिए बेसिकली होता क्या है, जब भी हम किसी से भी कॉल पर बात करते हैं तो हम कुछ इस तरीके से करते हैं, तो यहाँ पर जो हमारा स्वेट होता है यानी कि जो पसीना होता है वो इसके ऊपर लग जाता है एंड वो काफ़ी ज़्यादा डर्ट गंदगी को अट्रैक्ट कर लेता है। अब इसको आप साफ कैसे करोगे? सो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपना फ़ोन लेना है एंड उसके बाद में आपको एक ईयरबड लेना है। ये वाला जो ईयरबड आता है हमारे ईयर्स का जो डर्ट होता है उसको क्लीन करने के लिए आपको वो ईयरबड लेना है। एंड उसके बाद में आपका जो ईयरपीस है उसके ऊपर आपको कुछ इस तरीके से, यहाँ पर देखिए मैं आपको एक पास से बता देता हूँ, आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर रब करना है। अब ध्यान रखना आपको एकदम ज़्यादा जोर से रब नहीं करना वरना वो डर्ट पूरा उसके अंदर चले जाएगा। नहीं, आपको एकदम लाइटली रब करना है कि उसके ऊपर यानी कि ईयरबड वो डर्ट को खींच ही ना पाए। आपको हल्के हाथ से अपने हिसाब से मीडियमली उसको रब करना है। यहाँ पर मैं आपको क्लोज शॉट दिखा देता हूँ। सो इस तरीके से आप रब करोगे। उसके बाद एक बार आप आपका ईयरबड चेक कीजिएगा, आपका जो ईयरबड होगा उस पर काफ़ी ज़्यादा डर्ट आ चुका होगा। एंड एक बार आप अपने फ़ोन से किसी को भी कॉल लगा कर देखना, आपको रिजल्ट ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे। एंड ये बस डर्ट के कारण होता है, बहुत से लोग इस कारण ईयरपीस चेंज करवा देते हैं। एंड इसके अलावा आपके हमारा जो फ़ोन होता है उसकी देखिए जैसे बैक कवर लगा रखा है तो इसके आजू बाजू पर मील जमा हो जाता है, तो ये डर्ट को भी आप रिमूव कर सकते हो सिर्फ इसके थ्रू। आपको इसे ऐसे आइट साइड से रब करना है, उसके कारण आपके जो ईयरबड है उस पर काफ़ी ज़्यादा डर्ट अट्रैक्ट हो जाएगा एंड इस कारण आप इजीली पूरा डर्ट रिमूव कर सकते हो। मैंने अभी जस्ट वीडियो के पहले इस तरीके की प्रोसेस करी थी, तभी मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो आपको यहाँ पर मैं क्लोज शॉट दिखा दूँ, आप यहाँ पर देखना ये मेरा जो ईयरबड है इसमें कितना ज़्यादा डर्ट अट्रैक्ट हुआ है सिर्फ ईयरपीस के कारण। सो आप कुछ इस तरीके से कर सकते हो। इससे भाई मेरे को मतलब बहुत ज़्यादा रिजल्ट्स देखने के लिए मिले। एंड जितने भी लोगों ने मेरे से पूछा ना कि भाई ईयरपीस में आवाज़ बहुत ज़्यादा कम आ रही है, हाँ हमको इसको इम्प्रूव करना है, हमको क्या चेंज करवाना पड़ेगा, मैंने उनको बोला कि पहले ये आप ट्राई करके देख लो। एंड ऑलमोस्ट उसमें से 99% लोगों का ये प्रॉब्लम सही हो गई सिर्फ इसके कारण। तो आप इस चीज़ का एक बार चेक कर लीजिएगा। बाकी यार ये थी वीडियो, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। एंड अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक करना, शेयर करना अपने सारे दोस्तों के साथ में। बहुत सारे लोगों की किसी प्रॉब्लम्स होती है तो उनके साथ ज़रूर शेयर कर देना। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।